क्या आप लोग भी अपनी वीडियो में एंगेजिंग साउंड इफेक्ट्स लगाना चाहते हो? क्या आप लोग भी एक एक साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर करके परेशान हो जाते हो? तो इस वीडियो में आपको सारे साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे। एक एक साउंड इफेक्ट के लिए आपको यूट्यूब पर सर्च नहीं करना होगा। इस वीडियो में आपको सारे साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे और क्या पता आपको इस वीडियो में वो साउंड इफेक्ट्स मिल जाए जो आप कई दिनों से ढूंढ रहे हो या अपनी वीडियो में लगाना चाहते हो। आज मैं आपको इस छोटी सी वीडियो के अंदर 100 साउंड इफेक्ट्स देने वाला हूँ जो आपके बोरिंग वीडियो को इंटरेस्टिंग एंड एंगेजिंग बना देंगे, जो आपके फेवरेट क्रिएटर्स भी यूज करते हैं। बट उससे पहले जिसने मेरी पिछली वीडियो पे कमेंट करा था उन्हें सबसे पहले शाउट आउट दे देता हूँ। अगर आपको भी शाउट आउट चाहिए तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दो, मैं आपको अगली वीडियो में शाउट आउट दे दूंगा। तो अब मैं आपको सभी साउंड इफेक्ट सुना देता हूँ और शुरू करते हैं बिना किसी बॉलीवुड के। लेकिन एक मिनट, वीडियो स्किप करने से पहले ये सोच लो, अगर आपको सच में साउंड इफेक्ट चाहिए तो इस वीडियो को पूरा देखो, जिससे साउंड इफेक्ट का नाम भी याद हो जाएगा और ढूंढने में भी टाइम नहीं लगेगा। तो अगर आप अभी भी स्किप करना चाहते हो तो इस वीडियो को हटा दो, कोई फायदा नहीं है, जाकर 1000 वीडियो देख लो, ऐसा वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगा। Denied. Hey! Oh no! Ginagawa mo. Yun. Ayaw, di ma. NANI?!
Huh? Wow! What? तो ये थे कुछ 100 के आसपास साउंड इफेक्ट्स। तो ये है मेरी इस साल की आखिरी वीडियो। तो इस वीडियो को लाइक कर दो ताकि ये वीडियो हमेशा के लिए सेव हो जाए और आप लोग साउंड इफेक्ट्स ढूंढते ढूंढते परेशान ना हो। और अगर आप लोगों को साउट आउट चाहिए तो कमेंट में हैप्पी न्यू ईयर लिख दो, मैं अगली वीडियो में साउट आउट दे दूंगा। अब आपने अपनी यूट्यूब वीडियो को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए साउंड इफेक्ट्स तो लगा लिया, लेकिन बिना बैकग्राउंड म्यूजिक के तो आपकी वीडियो तो बोरिंग ही रहेगी ना। तो मैं लाया हूँ कुछ टॉप 6 बैकग्राउंड म्यूजिक। तो इस वीडियो पर क्लिक करो, मैं आपको यहीं पर मिलता हूँ। तो मैं आपसे मिलता हूँ किसी अगली और इंटरेस्टिंग वीडियो में। और चैनल ग्रो करना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो सभी को हैप्पी न्यू ईयर, सभी भाइयों को जय श्री राम। One.